આ પરીક્ષામાં સારું પરિણામ મેળવેલ બાળકો માટે માર્ગદર્શન તથા ઇનામ વિતરણ સમારંભ રાખવામાં આવ્યું હતું જેમાં અતિથિ વિશેષ તરીકે યુવા મોટિવેશનલ સ્પીકર વલી રહેમાની તથા ડોક્ટર સબદર કુદ્દુસ

الشمس والقمر بحسبان والنجم والشجر يسجد لا فيه <applause>

والارض وضع अपने इतिहास को बदल दे यही एक तरीका है कि ये कौम एक नया सवेरा देखे कि जब भी सुबह का घरो oh जय मेहमान के तौर पर और क्या कहना नहीं पहले तो मैं गुजरात में आया बहुत खुशी भी आकर देख कर यहाँ कम्युनिटी इतनी प्रोग्रेसिव है आ, नेशन बिल्डिंग की टूवर्ड्स काम कर रही है कम्युनिटी डेवलपमेंट की टूवर्ड्स काम कर रही है और मुझे इस लायक समझा कि बंगाल से आकर यहाँ पर आ, इन लोगों से कुछ सीख कर लौट सकूँ और ये इनको कुछ सिखा कर घर लौट सकूँ क्या कहना चाहूँगा मौजूदा हालात को लेकर आप पूरे देश में घूमते हो आने वाले समय में लोकसभा का चुनाव भी आ रहा है और बाईस तारीख को जो तो राम मंत्री की प्राप्त निष्ठा भी होने जा रही है और सबसे बड़ी मस्जिद भी भारत में बनने जा रही है आप पूरे देश में घूमते हो तो लेकर आप क्या कहना चाहोग अभी एजुकेशनल प्रोग्राम है और ये सारी बातें हम अगर पॉलिटिशियंस के लिए छोड़ दें तो बेटर है हम एजुकेशनस्ट हैं हम सोशल एक्टिविस्ट हैं और हम एजुकेशन के रिगार्डिंग बात करेंगे आ, मुल्क में और भी बड़े बड़े मुद्दे हैं बच्चों को तालीम नहीं मिल रही है गरीबों के पास घर नहीं है और इन मुद्दों पे बात करें हम एडुकेशन के ताल्लुक से बात करें कि स्पेशली एडुकेशन तो बच्चों को प्राइमरी एजुकेशन नहीं मिल रही है सरकारी स्कूल्स के बहुत बुरे हाल हैं प्राइमरी एजुकेशन में किस तरह सुधार लाया जा सकता है उस पर काम किया जाए और उसके बाद जितने बच्चे ड्रॉप आउट्स कर रहे हैं उन बच्चों को ड्रॉप आउट्स रेट किस तरह कम किया जाए उस पर काम किया जाए कम्युनिटी बिल्डिंग पे किस तरह काम किया जाए स्किल इंडिया की बात की जा रही है लोगों को किस तरह से स्किल से लेस किया जाए उस पर बात किया जाए एजुकेशन पर आप काफ़ी फोकस करते हो आप उस पॉलिसी बनाने जा रहे हो उसका स्टेटस क्या है Uh, मैं दरअसल मैं स्कूल बनाने जा रहा हूँ क्लास नर्सरी टू क्लास ट्वेल्व का स्कूल बनाने जा रहा हूँ और उसके लिए फ़ंड रेजिंग किया था हमने और स्कूल बिल्डिंग ऑलमोस्ट ऑन द वर्ज ऑफ़ है होपफुली दस पंद्रह दिन के अंदर स्कूल बिल्डिंग कम्प्लीट हो जाएगी इन और ये पाँच महीने के अंदर हमने काम करके दिखाया है तो लोग चाहे तो पाँच महीने के अंदर स्कूल खड़ा कर सकते हैं जी प्लस फोर विद स्टेट ऑफ द आर्ट इंफ्रास्ट्रक्चर और हॉस्टल uh, बिल्डिंग भी हम चाह रहे हैं कि रेजिडेंशियल कैंपस हो और हॉस्टल बिल्डिंग का भी काम हमने शुरू कर दिया है मगर उसके लिए फंड्स नहीं है तो वो फुली जिस तरह स्कूल बिल्डिंग के लिए फंड आए थे उसी तरह ऊपर वाले अल्लाह हमारे लिए इस हॉस्टल बिल्डिंग के फंड का भी इंतजाम कर देगा इन शी रोज का वर्ल्ड वरुची वोरा फाउंडेशन बहुत बड़ा काम कर रहा है माशाला सुबह से मैं यहाँ पर हूँ उनके काम के बारे में मैं पता कर रहा हूँ बहुत प्रोग्रेसिव सोच है इनकी दूर की सोच रहे हैं और जनरेशन और नेशन जनरे किस तरफ जा रही है इस पर यूथ किस तरफ जा रही है इस पर वो काम कर रहे हैं और किस तरह नेशन बिल्डिंग हर कम्युनिटी अपने अपने कम्युनिटी की अगर वो के ऊपर मेहनत करें तो ऑटोमेटिकली नेशन बिल्डिंग के टूवर्ड्स वो काम चला जाएगा तो कम्युनिटी कम्युनिटी प्रोग्राम्स अगर करना शुरू कर दें तो आई थिंक ये वो, वर्ल्ड बरूची वोड़ा फाउंडेशन बहुत बड़ा काम कर रहा है प्रोग्रेसिव वे में इस तरह के अगले दस साल का क्या रोड मैप होना चाहिए इस पर बातें कर रहे हैं शॉर्ट टर्म प्लान्स क्या है कम्युनिटी डेवलपमेंट के के प्लान्स क्या है तो मेरी गुजारिश है कि जितने के बड़ोडा में जितने भी इंटेलेक्चुअल्स हैं और अच्छे तंजीम हैं वो इनसे जुड़े इनकी क्या हेल्प कर सकते हैं इनसे क्या हेल्प ले सकते हैं कोलैबोरेशन के साथ काम आगे बढ़ाया जाए कोई भी काम पार्टनरशिप और कोलैबोरेशन के साथ बड़ा क्या बड़ा काम बन सकता है इंडिविजुअल काम कभी बड़ा नहीं बन सकता थैंक यू परीक्षा में छसो आठ बाढ़ भाग लीधो આ એક પાયલટ પ્રોજેક્ટ છે જે મેં ફક્ત અમને હાલ તાંદલિયા પૂરતું રાખ્યું છે કે એમાં જો અમારાથી કંઈ મિસ્ટેક થાય તો એને સુધારવાનો અમને ટાઈમ મળે પછી એને લાર્જર સ્કેલ પર બીજા વિસ્તારમાં એને રેપ્લિકેટ કરવામાં આવે આમાં તાંદલિયા વિસ્તારમાં અમે એક કન્ડિશન રાખી હતી કે તાંદલિયા વિસ્તારમાં રહેતા અથવા ભણતા બાળકો આમાં પાર્ટિસિપેટ કરી શકે છે આ યોગ્ય તમે રાખેલી ફક્ત છસોના આઠ બાળકોએ આમાં ભાગ લીધેલું ચોત્રીસ સ્કૂલો આમાં પાર્ટિસિપેટ કર્યું

जो मैसेंजर ऑफ बोर्ड है इम्ना विषय केटली माहिती चे ये जो हमारे हमें क्विज एग्जामली दे लो इस वीडियो को लाइक करें हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर बेल आइकन जरूर प्रेस करें